गुजरात के निकटवर्ती दाहोद जिले के फतेहपुरा में अचानक बदले मौसम ने लोगों को गर्मी से राहत दी। मंगलवार शाम को मौसम ने करवट बदल ली। आसमान में काले बादल छा गए और तेज हवाओं के साथ बारिश शुरू हो गई। तेज हवा और बारिश के कारण जहां लोगों को गर्मी से राहत मिली, तो वहीं मौसम भी सुहावना हो गया। दोपहर तक तेज गर्मी के कारण जहां बाजार सोने लग रहे थे, वहीं शाम होते होते ठंडक का एहसास होने लगा। क्षेत्र में पिछले कई दिनों से लोग गर्मी से परेशान थे। पश्चिमी विक्षोभ के असर से मौसम में बदलाव नजर आया और लोगों को गर्मी से राहत मिली। दूसरी ओर बरसात के कारण किसानों के चेहरे मायूस नजर आए। खेतों में खड़ी और कटी हुई फसल के खराब होने का डर साफ नजर आ रहा था। मौसम विभाग के अनुसार अगले कुछ दिनों तक ऐसा ही मौसम रहने वाला है। ऐसे में किसान अपनी फसलों को बचाने में जुट गए हैं।